हड्डियों से आती है कटकट की आवाज। किसी को कितना भी भयंकर जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द रहता है, मैं आपको भरोसा दिलाता हूं, सिर्फ ये दो चीजों का खाने का सही तरीका और समय जान लीजिए और मात्रा जान लीजिए, जिसका वर्णन श्री राजीव दीक्षित जी ने हमारी आयुर्वेद की किताब स्वदेशी चिकित्सा में किया है। 3 दिन के भीतर भीतर आपको 95% जोड़ों के दर्द में, घुटनों के दर्द में, हड्डियों की कटकट की आवाज में आराम मिलेगा। दोस्तों, ये जो आप दो चीजें देख रहे हैं ना, बहुत आसानी से मिल जाती हैं। ये है दोस्तों कलौंजी। आपने कहावत सुनी होगी, हर मर्ज की एक दवा है कलौंजी, हड्डियों को बनाती है फौलाद। और दूसरी है दोस्तों ये अलसी। खाने का तरीका जानने से पहले कृपया करके वीडियो को लाइक करके मुझे फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलें। बहुत मेहनत से मैं आपके लिए वीडियोस बनाता हूं और एक मित्र को ये वीडियो जरूर शेयर करें, क्या पता उसकी मदद हो जाए। और जो दूसरों की मदद करता है ऊपर वाला उनकी जरूर मदद करता है। दोस्तों, आपको करना क्या, तांबे के बर्तन के पानी में आपको रात को सोते समय आधे चम्मच की मात्रा में कलौंजी भिगो देनी है और आधे चम्मच की मात्रा में अलसी के बीज भिगो देने हैं। जैसे ही आप सुबह उठेंगे, वो जो जिसमें आपने दूध में भिगोया था ना, उस दूध को आपको सुबह उठ करके पी लेना। अलसी और कलौंजी नहीं